तो आज मैं करने जा रही हूँ अनबॉक्सिंग बहुत ही खूबसूरत से प्रोडक्ट का। ये प्रोडक्ट जो है ये वॉल डेकोर के काम आने वाला है। 3 पीस का सेट है, मेटल का है। पैकेजिंग आप देखिए कितने अच्छे से पैक होके आई है। तो सिंपल दीवार को सिंपल जो दीवार होता है उसको भी अगर आपको खूबसूरत सा लुक देना है, कुछ अलग ही करना है, तो ये बहुत अच्छा सा पीस आप ले सकते हैं। मेटल का है और इस सिंपल दीवार को भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाने वाला है। एस्थेटिक सा लुक दे देगा आपके रूम को और एक बहुत ही खूबसूरत सा वाइब भी आता है। आप देखिए लगने के बाद ये कितना ज़्यादा खूबसूरत सा लग रहा है। मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।